Hello students, today we will study about chapter 6 interesting facts about animals, chapter 7 solar energy, chapter 8 library etiquettes. So let us start from chapter 6 interesting facts about animals. Students, in this chapter we will study about different features of different animals like polar bear, giraffe, butterfly and ostrich. Look at the pictures of animals and read the descriptions. Write the name of each animal in the blank. You may use the help box. Look at the first picture. It eats only eucalyptus leaves. Again, it eats only eucalyptus leaves. Eucalyptus tree जो है evergreen tree होता है और इस tree का जो leaves होते हैं वो medicine बनाने के लिए use किया जाता है. Okay? तो polar bear, correct answer is polar bear. Polar bear eats only eucalyptus leaves. ये केवल eucalyptus के पत्ते ही खाता है. Look at the second picture. We can identify its gender by the noise it makes. Males grunt and females hiss. Male turtle जो होता है वो grunt की sound करता है, मतलब short deep sound produce करता है, और female जो होती है वो hiss की sound produce करती है. Okay, तो correct answer is turtle. TURTLE. Now look at the third picture. It can run faster than a horse. The males can roar like a lion. जो male ostrich होता है, नर ostrich जो होता है, वो lion की तरह sound produce करता है, गुर्राने की sound produce करता है. तो answer is ostrich. O-S-T-R-I-C-H. Now look at the fourth picture. It has two compound eyes consisting thousands of lenses. Yet it can see only three colors, red, green and yellow. Thousand of lenses होने के बाद भी ये सिर्फ three ही color को देख पाती है, red, green and yellow. तो correct answer is butterfly, B-U-T-T-E-R-F-L-Y, butterfly. Now fifth picture is, its tongue is blue-black in color. तो correct answer is giraffe. Giraffe की जो tongue होती है वो blue black color की होती है. Now quiz time. Tick the correct answers. Which of the following uses its tail to balance itself? First one is bear, second one is cat, third one is kangaroo and fourth one is lion. तो correct answer is C, kangaroo. Okay, now second one. Blank call each other by name. First one is goat. Next one is cow, C one is dogs and D one is dolphins. The correct answer is dolphins. Third one, which one of the following can catch a cold from you? Butterfly, yeah, gorilla, yeah, tortoise, yeah, cat. The correct answer is cat. Fourth one is, which of the following can smell water up to 19 kilometer away? तो फर्स्ट ऑप्शन इज सी हॉर्स, सेकंड वन इज बटरफ्लाई, थर्ड वन इज एलिफेंट एंड फोर्थ वन इज टर्टल. तो करेक्ट आंसर इज एलिफेंट. स्टूडेंट, रीड दिस चैप्टर फ्रॉम टेस्ट बुक एंड कंप्लीट आंसर्स इन टेस्ट बुक. ओके, नाउ नेक्स्ट चैप्टर इज सोलर एनर्जी, एनर्जी इन नीड. स्टूडेंट्स, we get solar energy from sun. Sun is the main source of energy on earth. Have you seen a solar cooker? How does food get cooked in a solar cooker? Or which type of energy is used to cook food in solar cooker? Okay, look at this picture. It is a solar cooker. Solar cooker is used the solar energy. Solar energy is used to cook food in solar cooker. Solar energy is an important source of renewable energy. Meaning of renewable energy means that this energy is not finished by using.
it can be get again, because this energy we get from natural sources, or natural sources is sun. Solar energy is derived from the sunlight. Second point, it is available free of cost. हमें कोई भी पैसे नहीं देने पड़ते हैं, रुपीस नहीं देने पड़ते हैं. सो इट इज़ द चीपेस्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी. चीपेस्ट का मीनिंग होता है लो प्राइस. नेक्स्ट वन, इट इज़ कंसीडर्ड एज ए फ्यूचर सोर्स ऑफ एनर्जी. नेक्स्ट इज ऑल सोलर पावर्ड डिवाइसेस आर फिटेड विद सोलर पैनल्स विच कन्वर्ट सनलाइट इंटू इलेक्ट्रिसिटी. सोलर पैनल्स तो आपने देखे होंगे. स्टूडेंट लुक एट दिस पिक्चर, इट इज़ अ सोलर पैनल. सोलर पैनल एब्जॉर्ब सन रेज एज ए सोर्स ऑफ एनर्जी. सोलर पैनल जो हैं सनलाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और फिर उसको किस में चेंज कर जाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी में. नाउ नेक्स्ट इज सोलर पावर टेक्नोलॉजीज आर इम्प्रूविंग डे बाई डे. नेक्स्ट इज इट इज़ द क्लीनेस्ट फॉर्म ऑफ एनर्जी एज इट डज नॉट कॉज पोल्यूशन. इससे कोई भी पोल्यूशन नहीं होता. नेक्स्ट इज द सोलर एनर्जी विल बी अवेलेबल फॉर एवर अनलाइक अदर सोर्सेज ऑफ एनर्जी लाइक कोल एंड पेट्रोलियम विच विल एग्जॉस्ट आफ्टर सम टाइम फ्रॉम द अर्थ. एग्जॉस्ट का मीनिंग होता है फिनिश. सोलर एनर्जी विल बी अवेलेबल फॉर एवर, ये हमें सारी लाइफ तक जो है हमें सोलर एनर्जी जो है मिलती रहेगी. बट अदर सोर्सेज कोल एंड पेट्रोलियम जो है, एक टाइम ऐसा आएगा कि कोल और पेट्रोलियम जो है अर्थ के ऊपर ख़त्म हो जाएंगे. एग्जॉस्ट का मीनिंग होता है फिनिश. नेक्स्ट इज सोलर पावर विल बी बेनिफिट ऑल द प्लेसेस वेयर देयर इज नो इलेक्ट्रिसिटी एट ऑल और आर गेटिंग ओनली 4-5 hours ए डे. सोलर पावर विल बेनिफिट ऑल द प्लेसेस, उन प्लेसेस में जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती है वहाँ सोलर पावर जो है बहुत ही यूजफुल है. ओके, नाउ नेम द फॉलोइंग सोलर पावर्ड गैजेट्स. गैजेट्स मीन्स मशीन्स. यू मे यूज द हेल्प बॉक्स. फर्स्ट वन इज, लुक एट फर्स्ट पिक्चर, इट इज़ ए सोलर पावर्ड कार. सोलर पावर्ड कार. सेकेंड पिक्चर इज सोलर पावर्ड लैटरन. सोलर पावर्ड लैटरन. थर्ड पिक्चर इज सोलर पावर्ड टेंट. सोलर पावर्ड टेंट. फोर्थ पिक्चर इज सोलर बेस्ट. ऑल दीज गैजेट्स यूज द सोलर एनर्जी. डे टाइम में ये गैजेट जो हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो हैं या मशीन्स बोल सकते हैं, सन की रेज को एब्जॉर्ब करते हैं और तभी ये वर्क करते हैं. लुक एट द अमेजिंग फैक्ट, स्पेस मिशंस वाई वेरियस कंट्रीज यूज सोलर एनर्जी टू पावर देयर स्पेसशिप्स. स्पेसशिप्स जो हैं वो भी सोलर एनर्जी का ही यूज़ करते हैं. नाउ क्विज टाइम, लुक एट द पिक्चर एंड टिक द करेक्ट नेम्स. फर्स्ट पिक्चर, इट इज़ ए सोलर पावर्ड बाइक लॉक. सोलर पावर्ड बाइक लॉक, बी इज़ द करेक्ट आंसर. लुक एट द सेकेंड पिक्चर, इट इज़ ए सोलर पावर्ड रीडिंग लैम्प. सोलर पावर्ड रीडिंग लैम्प. स्टूडेंट रीड दिस चैप्टर फ्रॉम टेक्स्ट बुक एंड कंप्लीट इट. नाउ नेक्स्ट चैप्टर इज लाइब्रेरी एटिकेट्स. एटिकेट्स मीन्स मैनर्स. इस चैप्टर में हम लाइब्रेरी मैनर्स के बारे में पढ़ेंगे कि जब हम लाइब्रेरी में जाते हैं तो वहाँ पर हमारा बिहेवियर कैसा होना चाहिए, उसके बारे में पढ़ेंगे. रीड एंड अडॉप्ट द फॉलोइंग लाइब्रेरी मैनर्स विच आर ऑफ ग्रेट इम्पॉर्टेंस. तो फर्स्ट पॉइंट इज रिमेन साइलेंट इन द लाइब्रेरी सो एज नॉट टू डिस्टर्ब अदर्स. लाइब्रेरी में हमें चुपचाप बैठना चाहिए जिससे दूसरे डिस्टर्ब ना हो. सेकंड पॉइंट, डोंट ईट और ड्रिंक इन द लाइब्रेरी. लाइब्रेरी में हमें कुछ भी नहीं खाना चाहिए और पीना चाहिए. नंबर थ्री, शेयर द बुक विद योर फ्रेंड इन द लाइब्रेरी. नंबर फोर, नेवर राइट स्क्रिबल कट और टियर पेजेस ऑफ ए लाइब्रेरी बुक. स्क्रिबल, मीनिंग ऑफ स्क्रिबल इज ड्रॉ लाइन्स. लाइब्रेरी की जो बुक होती है उस पर हमें
कुछ भी नहीं लिखना चाहिए, या लाइंस ड्रॉ नहीं करना चाहिए, या पेजेस को फाड़ना नहीं चाहिए। फिफ्थ पॉइंट इज नेवर रन और जंप इन द लाइब्रेरी। लाइब्रेरी रूम में हमें जंप नहीं करना चाहिए, दौड़ना नहीं चाहिए। सिक्स्थ पॉइंट इज टेक द हेल्प ऑफ द लाइब्रेरियन टू फाइंड ए बुक। लाइब्रेरियन मीन्स जो लाइब्रेरी टीचर होता है, उससे आप बुक मांग सकते हैं। नंबर सेवन मार्क द पेज ऑफ द बुक यू आर रीडिंग विद ए बुक मार्क टू रीड इट फर्दर। डोंट फोल्ड द पेज। लाइब्रेरी की जो बुक होती है उनके पेजेस को फोल्ड नहीं करना चाहिए, आप उसमें बुक मार्क का यूज कर सकते हैं। नंबर एट ऑलवेज टर्न ओवर द पेजेस ऑफ द बुक यू आर रीडिंग वाई केयरफुली यूजिंग द टॉप कॉर्नर ऑफ द बुक। पेजेस को फास्टली टर्न नहीं करना चाहिए, आपको जो पेज का सबसे टॉप कॉर्नर होता है उसका ही यूज करके बुक के पेजेस को टर्न करना चाहिए। ओके, नाउ नाइन्थ पॉइंट इज कैरी योर लाइब्रेरी बुक्स इन योर स्कूल बैग केयरफुली। कीप योर बुक्स इन ए सेफ प्लेस एट होम अवे फ्रॉम योर यंगर सिबलिंग्स एंड पेट्स। लाइब्रेरी की बुक जब आप घर में लेकर जाते हो तो आपको उससे अपने ये छोटे ब्रदर से या जो पालतू जानवर आपने रखे होते हैं उनसे सेफ करके अच्छे प्लेस में रखनी चाहिए। नाउ अमेजिंग फैक्ट द ब्रिटिश लाइब्रेरी इज द लार्जेस्ट लाइब्रेरी इन द वर्ल्ड इन टर्म्स ऑफ कलेक्शन ऑफ मोर देन 170 मिलियन आइटम्स इंक्लूडिंग बुक्स मैगजीन्स जर्नल्स एक्सेट्रा अवेलेबल फॉर रीडिंग। ब्रिटिश लाइब्रेरी जो है वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट लाइब्रेरी है और उसमें जो है 170 मिलियन से भी ज़्यादा आपको बुक्स मिल सकती हैं, मैगजीन्स मिल सकती हैं। ओके, नाउ क्विज टाइम। टिक द करेक्ट आंसर। द ओल्डेस्ट लाइब्रेरी इन द वर्ल्ड इज द ऑप्शन बी इज करेक्ट आंसर। एल क्वेरवियन लाइब्रेरी करेक्ट आंसर इज बी एल क्वेरवियन लाइब्रेरी। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज द लार्जेस्ट लाइब्रेरी इन इंडिया इज द डी इज करेक्ट आंसर नेशनल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया। थर्ड क्वेश्चन इज द वर्ल्ड डिजिटल लाइब्रेरी वॉज क्रिएटेड बाय सी इज करेक्ट आंसर लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस। स्टूडेंट रीड दिस चैप्टर फ्रॉम टेक्स्ट बुक एंड कंप्लीट इट। थैंक यू।